इसमें लिखा हुआ नमस्कार है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ एसी का स्मार्ट डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं। स्मार्ट डायग्नोसिस से आपको ये पता चल जाएगा कि इस एसी में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका एरर कोड आपके मोबाइल पे डिस्प्ले पे शो करेगा। इसका जैसा कि आप देख रहे हैं, ये थिंक स्मार्ट डायग्नोसिस एप्लीकेशन है, एलजी स्मार्ट डायग्नोसिस। इसको पहले से ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद इसको ओके करेंगे और एसी के रिमोट ओके। पे आपको 5 सेकंड के लिए बटन दबाना है, स्मार्ट डायग्नोसिस जिस पे लिखा हुआ है। चालू करिए। उसको दबाएंगे चालू तो करिए। एसी के अंदर से एक बीप आएगी, वो बीप आपको ये रिसीवर ऑन करना है। रिसीवर ऑन करने के बाद ये रिसीवर सुनेगा। अगर कोई एरर कोड होगा, एसी में प्रॉब्लम होगी, तो आपको डिस्प्ले पे ये शो कर देगा। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, नॉर्मल आ रहा है ये अभी, मतलब आपके एसी में कोई एरर कोड नहीं है, तो ये ठीक है। और अगर एरर कोड आता है तो इसमें प्रॉब्लम होती है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा